अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। ये जनाब सारी बच्चा पार्टी इकट्ठी हुई हुई है समर स्प्लैश के लिए और सारे बड़े इजी ड्रेसेस पे बैठे हुए हैं और वेट कर रहे हैं कि कब खाना जो है वो उससे फ्री होंगे और हम पार्टी करेंगे, इंजॉय करेंगे। ये जनाब हमारी लंच की टेबल जो है वो सज चुकी है और ये है पुलाव है और मज़े की मटन कढ़ाई है, वाजी वाह। और ये जी मैंगो शाफल है और सैलड बनी है। आज तो भाई दावत है हमारी भाभी की तरह, हम सब इकट्ठे हुए हैं। और ये है जनाब कीमे वाले नान, ये मैं बना के लेके आई हूँ। इसकी जो रेसिपी है वो भी मैं डाल दूँगी कीमे वाले नान की। आपका जो बैटर है वो बनाने का तरीका बताऊँगी, आप बाज़ार से नान लगवाएं और इंजॉय करेंगे।